फॉरेस्ट कंजर्वेशन। मुझे बहुत भूख लगी है, भूख लगी है, फल खाऊंगा, अपनी भूख मिटाऊंगा, भूख मिटाऊंगा, बहुत भूख लगी है। कितनी छाया है पेड़ का सहारा बन लेके, मैं छाँव में बैठूंगा, मैं छाँव में बैठूंगा। अरे इतनी तेज बारिश हो गई, कहाँ छुपूँ मैं, कहाँ, ये पेड़ है, पेड़ के नीचे छुपती हूँ। थैंक गॉड मुझे पेड़ मिल गया, वरना मैं कहाँ बैठती। चलो अब मैं छे या छाँव में धीरे धीरे जाती हूँ। कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा मौसम हो रहा है, चलो हम घूमते हैं। आउच, मुझे चोट लग गई, बहुत दर्द हो रहा है, रुको रुको मैं मलहम लगाता हूँ। थैंक गॉड पेड़ था, वरना मैं क्या करती, चोट बुझ गई, चोट ठीक हो गई मेरी। मत काटो मुझे, मत काटो, मत काटो मुझे, मत मारो, मैं मुझे मत काटो, मुझे मत काटो। अरे यहाँ पे जो पेड़ थे वो तो है ही नहीं। कितना पसीना आ रहा है, बहुत घबराहट हो रही है, बहुत घबराहट हो रही है। अब मैं बेहोश हुआ तो कोई उठाने वाला भी नहीं है। मैं भीग चुकी हूँ, मैं पूरी भीग चुकी हूँ। यहाँ पे पेड़ था वो कहाँ है, कहाँ है वो पेड़। तो ये एक छोटा सा प्ले था जिसे मेरे स्टूडेंट्स ने प्ले किया, जिसका मैसेज है कि आप फॉरेस्ट को ख़त्म ना करें, पेड़ों को ना काटें, अदरवाइज बहुत बड़ी प्रॉब्लम हम सब फेस कर सकते हैं और कर रहे हैं। सो प्रिजर्व फॉरेस्ट, कंजर्व फॉरेस्ट। ना जाने क्या होगा हमारी आने वाली पीढ़ी को। एक समय की बात है, मैं रहा था एक लकड़हारा, दूर गांव की छोर पर पेड़ काट कर करता था गुजारा। पेड़ काटने आया था लकड़हारा एक गांव में, अभी धूप तेज है कहकर बैठा था उसकी छांव में। और फलों के राजा आम, तुम कैसे हो? मैं तो बढ़िया हूँ, इस बार बारिश काफी अच्छी हुई है तो इस बार फल काफी अच्छे आए। चलो पूछते हैं पीपल के पेड़ से वो कैसा है। और बताओ पीपल तुम कैसे हो? मैं तो अच्छा हूँ फलों के राजा आम। गया बुझाने वो प्यास अपनी, मिलता था जहां मीठा पानी। सिलसिला यूं ही चलता रहा, दिन बीतते गए, पेड़ कटते रहे। गया काट कर पेड़ अब आया संकट भारी, पड़ा अकाल ऐसा सूखी नदियां सारी। कुछ समय के बाद वापस आया वो उस गांव में, मिल ना पाया एक भी पेड़, बैठ ना पाया उसी छांव में। बचे हुए थे कुछ ही वृक्ष वहां पर, लकड़हारे ने अपनी कुल्हाड़ी उठाई, उन वृक्षों पर बिल्कुल दया न दिखाई। इसी दौरान हुआ प्यास से वो बेहाल, नजर उसने नदी की ओर दौड़ाई, उसकी प्यास से वहां ले आई। नदी देखकर वो घबराया, पानी को ना उसने पाया, प्यास ने उसको राह दिखाई, गलती उसको समझ में आई। आज जो देख ना पाई है दुनिया साथ,